नमस्कार भाई, मैं आपका भाई देवेंद्र धोनी सिटी मोटर से। ये वैगनार है। इस वैगनार के अंदर एक फाइल आया है कि ये गाड़ी 30 से ऊपर जाने में झटके लेती गाड़ी। मतलब क्या है कि 30 से ऊपर जाती है गाड़ी, एक तो पीछे भाग ले रही, ऊपर से झटके ले लेके चल रही है। मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं कि ओवर रेस कर रही है। इंजन का साउंड बहुत ज़्यादा हो जाता है और ये गाड़ी भाग गाड़ी को खोलते हैं, देखते हैं क्या है इसके अंदर। तो इसका हमें इसके लिए गियर बॉक्स उतारना पड़ेगा। उसके बाद देखते हैं, मैं आपको ये वीडियो दिखाऊंगा। मैं खोल के मतलब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि खोलने में टाइम लगेगा, तो मैं खोलूँगा, फिर उसके बाद मैं वीडियो बनाऊँगा, ठीक है ना। तो पहले खोल लूँ, फिर देखते क्या है। अब इस गाड़ी को खोलते हैं। तो इसका सबसे पहले हम गियर बॉक्स उतारेंगे। सबसे पहले हम इसकी बैटरी उतारेंगे। धीरे धीरे मतलब अब सारा सामान खोलेंगे, ठीक है ना। तो अभी हम देखते हैं बाद में कि क्या होता है। तो इसकी बैटरी बहुत ज़्यादा बुरा हाल है। तो ये हमने इसकी बैटरी उतार ली है। इस बैटरी को हम यहाँ साइड में रख देंगे। फिर उसके बाद हम इसका ये अपना फैन असेंबली का कूलेंट बोतल है प्लास्टिक वाली, इसको हम उतारेंगे। उसके बाद काफ़ी चीज ये इसका पेट्रोल की गैस के लिए बोतल होती है, पेट्रोल वैक्यूम गैस, मतलब एयर के लिए, ताकि पेट्रोल टंकी के अंदर गैस ना एयर जमे, एयर आए। तो हम ये खोल रहे हैं। तो हमें अब ये देखो एक बोल्ट ये रहा, एक ये रहा और एक नीचे होता है। ये हमें बोल्ट खोल लें। तो ये खोल के मैं आपको दिखाता हूँ। इसका हमने गियर से खोल लिया है। ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, इधर देखो भाई, ये देखो ये गाड़ी जो झटके ले रही थी, इसकी क्लच स्लिप मतलब रुक के झटके ले रही थी। इधर देखो, इधर माल मतलब ये लगा लो 70% है, 70% डाउन हो चुका है, 30% है। ये देखो इधर लाओगे, ये देख रहे हो इसके, ये चीज़ इसकी पूरी घिस चुकी है। इसकी वजह से ये गाड़ी के अंदर ये ख़त्म है, क्लच प्लेट ख़त्म हो गई है बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये गाड़ी क्लच प्लेट पैर रख के चलाई गई है। इसलिए इस साइड से बोलिए, ये पैर रख के चलाई गई है क्लच प्लेट, क्योंकि हमारे जो फिंगर है ये हमारी फिट ऐसे होती है। अब ये हिस्सा हमारा इंजन की तरफ होता है, तो इस तरफ कम घिसी हुई है, लेकिन ये फिंगर की तरफ से ज़्यादा घिसी हुई है। देख रहे हो आप, ये देखो। इस वजह से ये क्या है, किस वजह से आई दिक्कत, ये जब हम गाड़ी चलाते हैं कई बार, तो गाड़ी हम चलाते हैं ना, तो हम क्लच पे पैर रखा रहता है हमारा, यही रीज़न है क्लच पे पैर रखने का। इस वजह से ये इस साइड से ख़त्म हुई है क्लच प्लेट। तो ये क्लच प्लेट इसकी मुझे अभी चेंज करनी पड़ेगी। रही ये प्रेशर प्लेट देख रहे हो, ये हीट हो चुकी है पूरी, ये हीट हो गया, इसका जो टेम्पर होता है वो आउट हो चुका है। इसलिए मुझे ये भी चेंज करना, पूरा साइड चेंज करना पड़ेगा। और देखिए ये गियर बॉक्स है, बहुत ज़्यादा गंदा है, इसकी पूरी तरह क्लीनिंग होगी। और ये जो इसका फोर्क है, ये बहुत ज़्यादा जाम है, ये देख रहे हो, इतना जाम नहीं होना चाहिए, बिल्कुल पानी इतना होना चाहिए। तो अभी इसको हम साफ़ करेंगे, अंदर से अच्छी तरह क्लीनिंग करेंगे, ये क्लच सेट डालेंगे, क्लच बेरिंग डालेंगे, ऑयल चेंज करेंगे इसका, और इसका फ्राइविल भी आपका हम चेंज करें। फ्राइविल दिखाई दो आपको, फ्राइविल कैसा है। फ्राइविल के अंदर ये देखिए, फ्राइविल दिखा देता हूँ मैं आपको। इसका फ्राइविल ये हीट मार चुका है पूरी तरह। तो हम इसको भी अभी देख रहे हो, इस पर काले काले दाग से नज़र आ रहे हैं आपको, ये पूरा टेम्परेचर हीट मार चुका है। तो इसको भी हम चेंज करेंगे। और अभी हमने गाड़ी खोली, तो इस साइड का, एक लेफ़्ट साइड का इसका बेरिंग भी डालेगा दोनों तरफ के, और इसका एक क्या कहते हैं, ये देख रहे हो, ये इसका चिमटा है, चिमटा भी इसका ख़त्म हो चुका है, इसका चिमटा भी हमें डालना, रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। तो अभी हम सामान ला रहे हैं इसका, तो सामान लाएंगे जब आपको दिखाएंगे कि हमने क्या क्या कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इस वीडियो को मैं आगे फिर बनाता हूँ, मैं एक बार सामान मंगा लेता हूँ, ठीक है ना। चलो ठीक है सर। हेलो फ्रेंड्स, ये देखो, ये फोर्क देख रहे हो कितना जाम है इसका। ये फोर्क अब हम इसकी अच्छी तरह क्लीनिंग करेंगे, ये जितना भी अंदर है सारा बड़े से क्लीनिंग करेंगे, तब ये काम करने में मज़ा आएगा, और ऐसा काम करने में मज़ा नहीं आता, और उसी हिसाब से काम करेंगे, ठीक है। तो हम इसकी शुरुआत करते हैं। देखो
खर्चा आएगा ये वाली बेरिंग डालने का, और वो सील डालने का। यार सफाई में मेहनत लगती है, सफाई हो तो मज़ा है काम में, गाड़ी वाले का काम अच्छा हो। ये देखो कितना गंदा इसके अंदर। यही जो मिस्त्री हैं जो ये साफ़ नहीं करते, उसी वजह से दोबारा क्लच प्लेट जल्दी बोलती है गाड़ियों की, समझे। तो अभी हम इसको क्लीन कर रहे हैं, क्लीन करते ये देखो जाम कितना है। वो तो सफ़ा करके दिखाएंगे। हेलो गाइस, मैं देखो मैंने ये सारा सामान अपना ये अक्सर देख लो बहुत अच्छे से तरह से मैंने क्लीन कर दिया है जितना हो सकता था। बहुत काफ़ी मशक्क़त के बाद, मतलब इसमें बहुत ज़्यादा फोर्क जाम था। देखो अब बिल्कुल फोर्क देख रहे हो, अब देखो बिल्कुल ये फोर्क बिल्कुल फ्री है। ये बहुत ज़्यादा जाम था इसका, इसी कारण से इसका क्लच बहुत ज़्यादा हार्ड था। अब मैंने बिल्कुल फ्री कर दिया, तो अब मैं इसका सामान लाया हूँ। सामान मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसका MGP का क्लच पैरिंग है जेन्युइन, ये लेकर आया हूँ। ये क्लच सेट लेकर आया हूँ जेन्युइन इसका MGP का, ठीक है। और ये इसकी कैलिपर पिने लाया हूँ जेन्युइन, कैलिपर डालेंगे। ये इसकी क्लच वायर है, ठीक है ना। ये देखो इसका ये लेफ्ट साइड का चिमटा लाया हूँ जेन्युइन। और ताकि अब ये सामान आ गया है, अभी फिट करेंगे हम। बाकी ये है क्लच प्लेट, इसकी खोलेंगे। खोलिए, पकड़िए ज़रा, दिखाइए। ये MGP मारुति का जेन्युइन पार्ट्स है, जेन्युइन ही डालना चाहिए। जेन्युइन ही डालोगे तो तभी कामयाब होगी गाड़ी। लोकल तो मार्केट में बहुत है, लेकिन उनका कोई फ़ायदा नहीं है डालने में। अभी हम ये फिटिंग करेंगे, इसे बेरिंग खुलवाएंगे, बेरिंग डलवाएंगे दोनों। ये लेफ़्ट साइड का चिमटा डलेगा, इसका चिमटा ये ख़त्म है, ये देख रहे हो, ये बिल्कुल बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। ये चिमटा डालना पड़ेगा। ये कैलिपर पिन की दिक्कत है इसके अंदर, ये बहुत ज़्यादा हिल रहा है, इसको डालना पड़ेगा हमें। उसके बाद इसकी ये गेयरबॉक्स की पोजीशन है, हमने खोल दिया इसका गेयरबॉक्स। तो अब हम इसकी फ़िटिंग करेंगे। और
अभी पहले उसकी सफाई करेंगे, फ्राई व्हील नया डलेगा ये, और हमारा इधर से इसका बेयरिंग डलेगा। इधर का चिमटा हमारा ठीक है, और ये सामान है सारा इसका डिवाइड, ठीक है ना। ये सामान डलेगा सारा जेनवन मारुति पार्ट्स। ये तार है, ये क्लच है, ये क्लच बेयरिंग है, ये क्लच बेयरिंग है, ये क्लच सेट है एमजीपी मारुति का। ये चिमटा आया हुआ है एमजीपी का चिमटा जेनवन मारुति का। तो फ्लाई व्हील और बेयरिंग अभी आ रहे हैं, तो ये मैं फिट करता हूँ फ्रेंड्स, फिर देखते हैं, फिर आपको बताता हूँ। ये फॉल्ट था इस गाड़ी के अंदर, जो फॉल्ट आया ये फॉल्ट आया इसके अंदर, तो अब फिट करेंगे इसे। फिट करने के बाद चला के देखते हैं क्या प्रोसेसर है इस गाड़ी का फिर। और गारंटी है 99%, 100 की 100% गाड़ी ओके होगी। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। हाँ तो फ्रेंड, एक गेयर उससे चलाने की तैयारी हो गई है। ये हमने पूरी देखो क्लच प्लेट नहीं लगा दिए, ये देखो क्लच प्लेट वगैरह सब हमने फिट कर दिया है, सब कुछ फ्लाई व्हील वगैरह। और ये गेयर बॉक्स हमने क्लीन कर दिया है, देख रहे हो आप, बिल्कुल बेयरिंग लगा दिया है। ये फोर्क देख सकते हो आप, बिल्कुल मुलायम कर दिया है। अब हम इसको फिट करने जा रहे हैं, ठीक है। ये फिट करके फिर इसके हम बेयरिंग और चिमटा चेंज करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, देखो मैंने आपको बताया इस गाड़ी में गूंज है बहुत तगड़ी। ये देख रहे हो, ये देख रहे हो, ये बेयरिंग के अंदर जो प्ले है, इसको भी घुमा के देखते हैं क्या फटा है इसका। बस लो, ये देख रहे हो, ये चाकी चल रही है, ये जो चाकी चल रही है ना, ये इसके बेयरिंगों में फॉल्ट है। अब इसके बेयरिंग डालेंगे ताकि गाड़ी ओके हो जाए, मज़ा आ जाए, ठीक है ना। तो ये बेयरिंग के अंदर ही फॉल्ट है, बेयरिंग के अंदर ही फॉल्ट है इसके। जो ये बेयरिंग में देखो, ये दोनों तरफ के बेयरिंग डालेंगे, जो गूंज हो रही है, तो ये बेयरिंग के अंदर ही फॉल्ट है, तो आवाज़ ही गूंज बन रही थी। तो अब इसको हम खोला है, क्लच फिट कर दिया है और क्लच फिट कर दिया है। ये गेयर बॉक्स हमने पूरा फिटिंग कर रहे हैं अब प्रॉपर। इसका हब वगैरह खोला, चिमटा भी चेंज करेंगे, अब बेयरिंग डलवाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हाय फ्रेंड्स, मैं देविंदर भाई आपका रोहिणी सिद्ध मोटर से। इसका मैंने क्लच की वीडियो बनाई थी, क्लच अब हमने ओके कर दिया है। अब इसका पिकअप वगैरह सब कुछ चेक करते हैं, और जो ये गाड़ी दबाव ओवर रेस कर रही थी, गूंज थी, वो सब चेक करते हैं हम। अब जाके फाइनल हुई है, अब इसकी ट्राई मारते हैं हम, देखते हैं क्या सीन है। नहीं पंचर, ये देखिए, इसकी ओवर चला के देखते हैं क्या स्पीड थी। पहले 40 से ऊपर भाग नहीं रही थी गाड़ी। ये बात तो सही है, अपने आप वाले भाई 40 से ऊपर नहीं भाग रही थी। अब देखते हैं क्या सीन है, क्या रिस्पॉन्स आया काम के बाद हमारे। तो अब देख सकते हो आप, बिल्कुल टापो टाप गाड़ी उठ रही है। पहले ऐसा कुछ नहीं था, मगर पहले ओवर रेस थी गाड़ी, बहुत ज़्यादा गूंज थी। अब ये हम उठा के ये हमने गाड़ी कुल मिला के मज़ा आ गया भाई, क्लच में मज़ा सा आ गया, काट दिया गाड़ी ने आज। ये फ्रेंड्स देखो, मैं गाड़ी चला रहा हूँ आपकी, ये मतलब दूसरे घर के अंदर अभी 40 पहुँच रही है, नहीं तो पहले तीसरे चौथे में 40 पार ही नहीं कर रही थी, अब तो दूसरे में 40 जा रही है। तो हमारी गाड़ी सक्सेस हो गई। चलो ये अभी आपको दिखाता हूँ मैं गाड़ी का। फ्रेंड्स आप 40 से ऊपर ऐसी चली गई थी, तो हमारी गाड़ी ठीक हो गई है, बिल्कुल मज़ा आ गया है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका भाई देविंदर, रोहिणी सिद्ध मोटर से। बाय बाय।